एक क्वेश्चन सबके दिमाग में चलता है कि विंडोज एसी अच्छा होता है कि स्प्लिट एसी अच्छा होता है। देखिए, जो ठंडी हवा होती है वो भारी होती है, तो ठंडी हवा नीचे बैठती है, गर्म हवा ऊपर जाती है। स्प्लिट एसी जो होता है वो ऊपर लगता है, तो वो क्या करता है, सारी गर्म हवा को ठंडी करता है। तो धीरे धीरे थोड़ा टाइम लगता है, वो सारी गर्म हवा जब ठंडी हो जाती है तो आपका पूरा रूम ठंडा हो जाता है। विंडो एसी क्या करता है, वो विंडोज में लगता है, जैसे आप उसके सामने बैठे तो वो आपको तुरंत इंस्टेंट ठंडी हवा फेंकेगा, लेकिन जो गर्म हवा है वो उसके ऊपर है, मतलब आपका रूम पूरे तरीके से ठंडा नहीं हुआ। तो विंडो एसी बेसिकली ऑफिसेस में यूज होते हैं कि आप जैसे चेयर में बैठे, आपने विंडो एसी ऑन किया, आपके पास हवा आने लगी। और स्प्लिट एसी जो होती है वो ऊपर से ठंडा करना चालू करता है। इसलिए अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप समझिए कि स्प्लिट एसी अच्छा है कि विंडो एसी होता है अच्छा होता है। दोनों में यही मतलब होता है कि हमें गर्म हवा को ठंडा करना है।